Hello friends, welcome back to my channel. In the workshop today we have got kokedama for you. दोस्तों कोकेडामा का मतलब होता है बॉल ऑफ सॉइल कवर्ड विथ मॉस। ये एक जापानीज़ आर्ट है और जापानीज़ गार्डन्स में हमें बहुतायत में मिलती है। हम इंडिया में भी इसे बना सकते हैं और काफ़ी लोग आजकल इसके बारे में जानकारी चाह रहे थे, इसलिए हमने मनी प्लांट के ऊपर कोकेडामा बना के आपको बताया है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि कोकेडामा को कैसे बनाया जाता है, इसके अंदर क्या क्या मटेरियल काम में लिया जाता है। कोकेडामा बनाने के लिए आपको चाहिए कुछ मटेरियल, जिसके अंदर मॉस, लीफ मोल्ड और साथ ही साथ टॉप गार्डन सॉइल हम इस्तेमाल करने वाले हैं। ये ऐसा मटेरियल है जो बॉन्साई पॉटिंग के काम में आता है। दोस्तों जब हम बॉन्साई को तैयार करते हैं तो जो बॉन्साई की सॉइल होती है वह वेल ड्रेन्ड होती है और मॉइस्चर को भी होल्ड करके रखती है। तो ऐसा कोई भी सॉइल मिक्सचर जो मॉइस्चर को होल्ड करके रखे और साथ ही साथ वाटर लॉगिंग भी ना होने दे, ऐसा मटेरियल आप कोकेडामा बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों साथ ही साथ हमें चाहिए जूट टोवाइन और मछली पकड़ने की डोरी। ये जो मछली पकड़ने की डोरी है, इससे आप अपनी कोकेडामा को आसानी से हैंग कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी वेट को बियर कर सकती है और मजबूत होती है। तो फ्रेंड्स ये है हमारा मनी प्लांट जिसे हमने सेलेक्ट किया है हमारे कोकेडामा के लिए। हम मनी प्लांट से कोकेडामा बनाएंगे। आप चाहें तो आपके पास जो भी प्लांट अवेलेबल हो उससे आप कोकेडामा बना सकते हैं। सबसे पहले हमने ये जो मिक्सचर लिया है, मटेरियल लिया है, इसे अच्छी तरीके से पानी में एब्जॉर्ब करना होगा और इसकी बॉल बनानी होगी। तो आइए शुरू करते हैं प्रोसेस। Leaf molds are very good for kokedama. इस मटेरियल को आप अच्छी तरीके से गूंथ लें। Now it is ready to make ball. दोस्तों हमने एक बॉल बना ली है, ये इनफ है। अब हम इसके अंदर हमारा जो मनी प्लांट है उसे लगाएंगे। सॉइल बॉल को 2 भाग में डिवाइड कर लें। So friends, our money plant kokedama is finally ready, and we have to tie fish wire on this
तो दोस्तों हमारा मनी प्लांट कोकीडामा रेडी है और अब हम इसके अंदर एक फिश वायर बांधने वाले हैं जिससे हम इसे हैंग करेंगे। So friends, that's it for today. I will be back with some more informative videos on gardening. Till then, goodbye.